सैमसंग के मोबाइल के स्पीकर के साउंड को 200% तक कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, या अगर आपके डिवाइस में जो यहाँ पे साउंड आ रही है, वॉल्यूम आ रही है, वो अगर काफी कम आ रही है तो उसको दोस्तों आप यहाँ पे ठीक कर सकते हैं। ये टोटल सेटिंग में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आपके डिवाइस में One UI 7 रन कर रहा हो, One UI 8 रन कर रहा हो, सभी में दोस्तों ये फीचर आपको यहाँ पे देखने मिलेगा। तो सबसे पहले क्या करना है, अगर आपका यहाँ पे वॉल्यूम काफी कम आ रहा है या ऑडियो का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है तो आप अपने मोबाइल के सेटिंग वाले ऑप्शन में जाए। सेटिंग वाले ऑप्शन पे जैसे यहाँ पे जाते हैं, जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा साउंड इन वाइब्रेशन का, वो देख लेना है, उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको मिलेगा सिस्टम साउंड का। सिस्टम साउंड में आप यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं। इस पे क्लिक करने के बाद सिस्टम साउंड जो वॉल्यूम है अगर कम किया हुआ है तो इसको आप इंक्रीज कर दीजिएगा, तो सिस्टम का जो भी साउंड है वो आपको इंक्रीज देखने मिलेगा। सबसे पहले ये सेटिंग आप इनेबल करें, देन उसके बाद वॉल्यूम वाले ऑप्शन में जाए। अभी आप यहाँ पे देखिएगा रिंगटोन का ऑप्शन, मीडिया है, नोटिफिकेशन है, सिस्टम है और AI असिस्टेंट है। तो रिंगटोन अगर कम सुनाई दे रहा है तो इसको आप इंक्रीज कर सकते हैं, मीडिया का वॉल्यूम कम आ रहा है तो इसको बढ़ा सकते हैं, नोटिफिकेशन को बढ़ा सकते हैं, AI असिस्टेंट को बढ़ाना चाहते हैं वो आप यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। तो आप देखिएगा वॉल्यूम बढ़ जाएगा। फिर भी अगर काफी कम आ रहा है, काफी पुराना मोबाइल है, आपको ऑडियो और भी बढ़ाना है तो आप क्या करें, ऊपर में आपको 3 डॉट वाले ऑप्शन में जाना है। आपको मिलेगा मीडिया वॉल्यूम लिमिट का, इस ऑप्शन में जाना है। ये ऑप्शन आपका यहाँ पे ऑफ किया रहेगा। इस ऑप्शन को आपको क्या करना है, ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आप यहाँ पे कस्टम वॉल्यूम लिमिट को अपने हिसाब से यहाँ पे जितना इंक्रीज कीजिएगा उतना आपको यहाँ पे इंक्रीज देखने को मिलेगा, वॉल्यूम आपको इंक्रीज मिलेगा। और ये जो वॉल्यूम है आपको जैसे हेडफोन यूज कर रहे हैं, ब्लूटूथ यूज कर रहे हैं, स्पीकर यूज कर रहे हैं तो उसमें आपको काफी इंक्रीज देखने को मिलेगा। तो अगर आपको अपना ईयरफोन को प्रोटेक्ट करके रखना है, हेडफोन को प्रोटेक्ट करके रखना है तो इस ऑप्शन को बंद करना है। और अगर ऑडियो काफी कम आ रहा है तो देन दोस्तों इस ऑप्शन को आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। मीडिया वॉल्यूम को लिमिट को आप यहाँ पे बढ़ा के यूज कर सकते हैं। बस ये सेटिंग आप यहाँ पे इनेबल कर ले, और इनेबल करने के बाद उसके बाद आप यहाँ पे देखेगा तो ब्लूटूथ में भी साउंड आपको इंक्रीज देखने मिलेगा, हेडफोन में भी इंक्रीज देखने मिलेगा, साथ में सिस्टम साउंड और स्पीकर के साउंड में भी आपको इंप्रूव देखने को मिलेगा।